هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أزهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ان الله مع الصابرين درود پڑھنے والا اللهم صل على محمد وعلى محمد ماشاء اللہ کے جو بے مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے بے شک آپ حضرت روضہ میں ہیں اور ظاہر بات ہے کہ یہ بھی ایک صبر کی منزل ہے بے شک کہ پروردگار عالم کی اطاعت میں وقت سحر سے لے کر وقت افطار تک ایسا عمل انجام دیا جائے کہ انسان تقوی کی نمائش اب غور کیا جائے تو ہمارے عموماً صبر کا مفہوم بہت محدود کر دیا گیا کہ اگر کسی کے وصال کیا موت کی خبر آئی اور ہم گئے اور ورثہ کو ہم نے جو حرف تسلی کے لیے پہلا لفظ کہا وہ یہ کہا کہ جناب صبر کیجیے ورثہ جانے والے پر اس کی جدائی پر اس کے فراق میں گریہ کر رہے ہیں اور ہم حرف تسلی کے طور پر حرف تسلیف کے طور پر یہ جملہ کہتے ہیں کہ جناب صبر کی اب اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ نہ روئیے بلکہ اس کا مفہوم یہ ہے جس غم کا آپ سامنا کر رہے ہیں اس غم کو برداشت کرنے کی اللہ آپ کو طاقت عطا فرمائے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رضا میں راضی برضا رہتے ہوئے جب انسان وقت کو گزارتا ہے وہ وقت منزل صبر کہلاتا سبحان اللہ اس وقت یہاں پر آپ تشریف فرما ہے اور میرے ٹوٹے ٹوٹے الفاظ آپ سن رہے ہیں اگر کوئی برادر مومن اس فرش ازا سے اٹھ کر یہاں سے باہر جانا چاہے اور برادر مومن جو قریب میں بیٹھا ہوا ہو اس کا ہاتھ پکڑ لے اور کہے کہ جناب تھوڑی دیر صبر کیجئے تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ رہیے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تھوڑی دیر اور بیٹھیں یا آپ کا تھوڑی دیر اور بیٹھنا اس کا نام صبر ہو جب انسان کی خواہش اور عقل آپس میں متصادم ہو خواہش ایک راستے کی جانب اشارہ کرے اور عقل ایک جانب اشارہ کرے تو ایسے موقع پر انسان جب عقل کے حکم پر عمل کرتا ہے اس کا نام صبر ہو جاتا ہے اگر آپ قرآن فہمی کا ذوق رکھتے ہیں اور مسلسل تلاوت کرتے ہیں اور آپ اس عنوان صبر پر جو قرآن میں آیات ہیں ان پر غور فکر کریں گے تو خالی کے دو جہاں نے فرشتوں کے لیے لفظ صبر استعمال نہیں کیا جانوروں کے لیے لفظ صبر استعمال نہیں کیا اگر لفظ صبر خالی کے دو جہاں نے قرآن میں بیان فرمایا ہے انبیاء کے لیے آئمہ کے لیے اور انسانوں کے لیے اب سوال یہ ہے کہ جناب ملائکہ کے لیے کیوں نہ استعمال کیا لفظ صبر ملائکہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے
जानवर के लिए क्यों ना इस्तेमाल किया लफ्ज सब्र, जानवर भी अल्लाह की मखलूक है, वो है खाली के कायनात और खाली के फितरत। मलाइका के लिए लफ्ज सब्र इस वजह से इस्तेमाल ना किया है कि वहां पर ख्वाहिश नहीं है, वहां पर ख्वाहिश नहीं, वो है ही मकाम अरफा में, कोई रुकू की हालत में है, कोई सजदे की हालत में है, कोई कयाम की हालत में है, उसका मतलब है कि वहां पर ख्वाहिश का कोई दखल नहीं। जानवरों के लिए लफ्ज सब्र इस वजह से इस्तेमाल ना किया कि जानवर के पास ख्वाहिश है, अकल नहीं, वो ख्वाहिश है जितना चाहे उसके सामने आप रखते वो खा देगा, जब चाहे वो आंखें बंद कर लेगा, जब चाहे वो आंखें खोल लेगा, इसका मतलब है कि वो अकल के तहत जिंदगी को बसर नहीं करते बल्कि ख्वाहिश के तहत जिंदगी को बसर करते। वाह वाह वाह। अब रह गया इंसान, खाली के दो जहान है, इंसान को अकल की दौलत से भी मालामाल फरमाया और इसमें ख्वाहिश को भी रखा, अब इंसान ने फैसला करना है अकल के रास्ते पर चलेगा या ख्वाहिश के रास्ते पर चलेगा। जहाँ परवरदिगार आलम ये चाहता है कि इंसान अकल के रास्ते पर चले, वहाँ खाली के दो जहाँ ये बशारत देता है इन्नल्लाह मा साबरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आहिस्ता बयान कर रहा हूँ कि अभी काफी वक्त है। जब ख्वाहिश और अक्ल आपस में मुतसाद, देखिए आसान तरीन अब तारीफ क्या है सब्र की, जैसा वक्त हो राजी बरदा रहकर उस वक्त को गुजारा जाए, उसका नाम सब्र। मैदान जंग का सब्र क्या है? मैदान जंग का सब्र क्या यह है कि इंसान ख्वाहिश के हुक्म पर अमल करते हुए मैदान जंग में जंग करना पड़े। ख्वाहिश कहती है जब इंसान देखता है ना कि बहुत लोग कत्ल हो रहे हैं, गर्दनें कट रही हैं, सर गिर रहे हैं, तो ख्वाहिश क्या कहती है, यहां ठहर कर क्या करोगे, यही अशु जो तुम्हारा होगा। ख्वाहिश कहती है कि माल भी है, दौलत भी है, इख्तियार भी है, मनसब भी है, उसका क्या होगा। अब अगर ख्वाहिश के तहत इंसान अमल करता है तो मैदान जंग में जंग कर नहीं लड़ता है, बेहतर के मैदान जंग से वापस आ जाता है। अब जो मैदान जंग में जंग कर लड़ता है, ना वो ख्वाहिश दुनिया करता है, ना आखिरत की परवाह करता है, वो मैदान जंग में जंग पर ऐसे लड़ता है कि कुरान कहता है काम न हम बुनियान मरसूस, वो मैदान जंग में ऐसे हैं जैसे शीशा पिलाई हुई दीवार। और वो मैदान जंग में जंग पर क्यों ना लड़े जो कहता हुआ नजर आए, अली को मौत की परवाह नहीं, अली तो मौत से इस तरह खेलता है जिसका बच्चा अपनी मां की आगोश में खेलता है। जंग कर ना लड़ा और वापिस पर लड़ाया तो इसका मतलब है या तो दुनिया की मोहब्बत है या माल की मोहब्बत। और फिर सब के इहसान मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन क्या फरमाते हैं, एक सब्र कर उस चीज पर जिसे तू पसंद नहीं करता, एक सब करो उस चीज पर जिसे तू पसंद नहीं करता, बात तकलीफ दे हो सामने आ जाए तो सब्र करो, और एक वो चीज जिसे तू पसंद करता है ना मिले तो ना मिलने पर सब्र करो, ना मिले तो ना मिलने पर सब्र करो। उसके बाद फरमाया याद रखो मर्दाना वार सब्र करना सीखो, कहीं गुजरता हुआ जमाना मुसीबतों को ना भुला, जब मुसीबत को भूल रही है तो एक हद क्यों नहीं पैदा करते, उस हद का नाम क्या है सब्र। बहुत तवज्जो करिए। और उसके बाद खालिक दो जहां ने क्या फरमाया, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है,
बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, यानी हमारी मायत कयूमियां सारी कायनात के साथ है। हम उसे पसंद नहीं करेंगे जो सब्र के मुकाबले पर ऐलान जिदाल करे, हम उसे महबूब नहीं रखेंगे, हम उसे महबूब रखेंगे जो मंजिल सब्र पर होगा। और जो मंजिल सब्र पर होगा अगरचे जमाना तुलानी हो जाए, लेकिन जब भी जिक्र आएगा सब्र करने वाले का जिक्र आएगा, तुलानी हो जाए जब भी जिक्र आएगा सब्र करने वाले का जिक्र आएगा। और सब्र करने वाले का जिक्र कैसे आएगा? फताह कामरानी के साथ आएगा, फताह जफर के साथ आएगा सब्र करने वाले का जिक्र। इसका मतलब है जब भी सब्र करने वालों का जिक्र आएगा फतह कामयाबी के साथ होगा। अब हुसैन इब्ने अली की फतह कामयाबी दुनिया देख ले। यजीद चाहता था कि दीन में तब्दीली करे, हुसैन ने दीन को वैसे रखा जैसे पैगंबर लेकर आए थे। आज अजान भी बाकी है, नमाज भी बाकी है। इसका मतलब यह है जब जब तक ये सिलसिला सदाए अजान का दुनिया में जारी और सारी रहेगा, जैसे अजान का जिक्र बाकी रहेगा उसी तरह हुसैन इब्ने अली का जिक्र भी बाकी रहेगा। मंजिल सब्र पर हो तो कुरान जब इशारा देता है उलाय का अलैहिम सलावात मिन रब्बिहिम व रहमा, उन्हीं लोगों पर अल्लाह का दरूद हो और उन्हीं लोगों पर अल्लाह की रहमत हो। इसका मतलब है जो मंजिल सब्र पर आता है परवरदिगार आलम उसे कामयाबी भी अता फरमाता है और उस पर अपनी रहमतें भी नाजिल फरमाता है और उस पर अपना दरूद भी है परवरदिगार आलम का। बहुत तवज्जो करिएगा, बहुत तवज्जो करिएगा। अब नबी का सब्र क्या है? जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या मंजिल सब्र है जनाब इब्राहिम की कि एक खुदा के होते हुए लोग बुतों को पूज रहे थे। जनाब इब्राहिम ने सोचा अगर मुझे मौका मिल जाए तो तुम्हारे माबूदों के साथ एक चाल चलूंगा, अगर मौका मिल जाए तो तुम्हारे माबूदों के साथ एक चाल चलूंगा। और उधर वो काफिर उस पर गए और जनाब इब्राहिम बुतखाने में आए और तमाम बुतों को तोड़ दिया, एक बुत को रहने दिया। जिस औजार से उन बुतों को तोड़ा था उस औजार को बड़े बुत की गर्दन में लटका दिया, उस औजार को बड़े बुत की गर्दन में लटका दिया। तो बंदों के बनाए हुए तो आपने देख लिया कि बंदों के बनाए हुए को कोई खर आकर मार जाए ये जरा नहीं बोलते। तो जब बंदों के बनाए हुए अपने दुश्मन का मुकाबला घर में नहीं कर सकते हैं तो मैदान में कैसे कर सकते हैं? बंदों के बनाए हुए अपने दुश्मन का मुकाबला घर में नहीं कर सकते तो मैदान में कैसे कर सकते हैं? लिहाजा एक को छोड़ दिया और जिस औजार से तोड़ा था उस औजार को उस बड़े बुत की गर्दन लटका दिया। वो काफिर उर्स से वापस आए, देखा उनके माबूदों के जनाजे पड़े हुए हैं। कहने लगे ये हाल हमारे माबूदों पे किसने किया? कुछ बोल उठे। एक नौजवान जिसको लोग इब्राहिम कहते हैं जरूर ये काम उसने किया, जरूर ये काम उसने किया। कहा लेकर आओ, लेकर आए जनाब इब्राहिम को। कहा इब्राहिम हमारे माबूदों को यहां तुमने किया है? जनाब इब्राहिम ने फरमाया ये बड़े बुत ने किया है, अगर ये बुत बोल सकता है तो उसे पूछ लो। उन्होंने कहा वाय हो तुम पर, वाय हो कि ये बुत ना बोल सकते हैं ना देख सकते हैं। तो जनाब इब्राहिम ने कहा जब ये बुत बोल भी नहीं सकते देख भी नहीं सकते तो पूछते क्यों हो? अब उनके पास मासूम की दलील का कोई जवाब ना था, वो क्या जवाब देते? लिहाजा सब सर जोड़कर बैठ गए कि अब करना क्या चाहिए। कहने लगे कि इन्हें आग में डाल दिया जाए। आग जलाई गई, नारे नमरे तैयार की गई और जनाब इब्राहिम को आग की जानिब फेंका गया। बहुत तवज्जो करिएगा। तो जब लोगों के पास मासूम की इल्म का जवाब नहीं होता है तो मासूम को जलाने की कोशिश करते हैं, यानी काफिरों की रविश यह है, रविश यह है कि वो आग जलाया करते हैं। अब वो चाहे दौरे इब्राहिमी के काफिर हो या पैगंबर के दौर के काफिर हो, इन पे जवाब नहीं होगा तो काफिरों काफिर की रविश क्या है? वो जलाने की कोशिश करता है। अब जो दरवाजा सैयदा को आग लगा इस उसूल के तहत
उसका नतीजा खुद ब खुद निकाला जा सकता है कि वो किस मंजिल पर है। बस अजीजो वक्त तमाम हो गया, वक्त तमाम हो गया। अगर सब्र देखना हो तो कर्बला के मैदान में देखा। अभी आप हालत रजा में है ना, अभी कुछ वक्त के बाद कुछ देर गुजरेगी तो आप पानी भी पिएंगे और खाना भी खाएंगे। और कब से शुरू में आपका रोजा? वक्त सहर से और वक्त इफ्तार तक। आपने भूख को भी बर्दाश्त किया और आपने प्यास को भी बर्दाश्त किया। आप अपने घर में थे ना आराम से, जरा कर्बला के मैदान में देखे। तीन दिन की भूख और तीन दिन की प्यास। हाय मौला, परदेश कहाँ? मदीना और कहाँ कर्बला? कहाँ है मदीना और कहाँ कर्बला? कहाँ का मुसाफिर कहाँ रह गया? और इस भूख और प्यास के आलम में हुसैन इब्ने अली ने क्या क्या कुर्बानियां पेश की जनाबे हुर की कुर्बानी पेश की, जनाबे हुर के फर्जंद की कुर्बानी पेश की, जनाबे हबीब इब्ने मज़ाहिर की कुर्बानी पेश की। अब तो ये है कि शशमाहे अली असगर की कुर्बानी पेश की, शशमाहे अली असगर की कुर्बानी पेश की। जब मेरा मौला तन्हा हुआ तो सरदार बुलंद की सरदार इस्तगासा, हल मिन नासरुन यंसुरुना, हुसैन का ये इस्तगासा फकत असर आशूर तो कर्बला तक महदूद नहीं है। आपका फर्श अदा पर आकर बैठना, आपका गिरिया करना, आपका जबान से हाय हुसैन कहना, ये हुसैन के इस्तगासे पर लगता है कि हुसैन का इस्तगासा कयामत तक के लिए है, कयामत तक के लिए। ऐ फर्जंद रसूल, काश हम कर्बला के मैदान में होते, काश हम कर्बला के मैदान में होते। बस अजीजो हुसैन के इस्तगासे पर उस वक्त दो हस्तियों ने लगभग कही, एक इमाम सैयद साजिदीन, एक मतबा वसी के आलम से बेदार हुए। बाप के इस्तगासे को सुना, टूटा हुआ नेजा लेकर जाने चाहते थे आगे। शहजादी ज़ैनब ने कहा, बेटा सज्जाद कहाँ गई ना है, कहाँ से भी अल्लाह मेरा बाबा मदद के लिए पुकारा। दूसरी हस्ती शशमाहे की थी अली असगर की, जिन्होंने अपने आप को झूले से गिरा दिया। एक मरतबा गिरिए की सदा बुलंद हुई, आए तेरे खैमा पर, रोने का सबब क्या है? कहा, वाली जब से आपने सदाए सगासा बुलंद की है, अली असगर ने अपने आप को झूले से गिरा दिया। कहा, लाओ शायद कि मैं अली असगर को पानी पिला सकूं। ये कहकर अली असगर को अपनी गोद में उठाए, अपने हाथों पर बुलंद किया और एक मरतबा खैमा पास से मैदान कर्बला में आए अली असगर को लेकर। अब आपका दामन अली असगर के जिस्म पर डाल दिया। अजीजों, पानी का मुतालबा किया, बच्चे को पानी तो ना मिला, बच्चा तीरे जुल्म से सैराब हुआ। हुसैन ने अली असगर के लाशों को एक मरतबा उठाया, आसमान ने इनकार किया, जमीन ने इनकार किया, अली असगर के खून को अपने साथ बदला और एक मरतबा सात मरतबा आगे बढ़े, सात मरतबा पीछे हटे और कहा, रिजन शीर खाए पर